Good morning, everyone. I hope all are doing well. And thank you for joining the yoga session today. So my name is Monica Vadhera, and I have my tag name on Instagram called Winter to Spring Yoga. Why winter to spring? Because I always believe that winter always turns to spring, and whatever we are going through, there'll always be hope at the end of the spectrum. So that's what my yoga is called, Winter to Spring. And thank you so much, Anshu, for giving us this opportunity. It's a very noble and a great cause that you're getting everyone together and letting all the women and all the mothers showcase their talents, their skills. So it's a great endeavor. Good job. Great. So something about a little about myself. I have been certified in Ashtang Vinyasa Yoga, done it from India Yoga, and yoga has been a part of my life for the last close to 12 to 15 years. And more than physical, I think it has given me more emotional and mental stability and strength. Physical, of course, that comes with it. But it's been an amazing journey, and now imparting the same knowledge and the guidance that I've received to people, and seeing them healthy and seeing them smile really makes me happy, because that's the best way you can give back society, तो और योगा ऐसा है कि दिल से करो तो जरूर जरूर इफेक्ट होता है. एंड नाउ डेज योगा हैज गॉट इन टू डिफरेंट फॉर्म्स. I have done power yoga, hatha yoga, hot yoga, Bikram. I have tried everything, but for me, somewhere Ashtanga Vinyasa stays, put in terms of base. So ये है. I love trekking. I love going to the Himalayas. I trek there. I love dancing as well. That's also my passion. I'm a choreographer as well. And besides that, I like to laugh life out and make the best of whatever you have. So yeah, that's where I'm from. And I'm also I actually am a teacher at an international school. I teach grades 9 to 12, and I teach them subjects like business management and theory of knowledge. Yoga is my passion, so that of course happens by the side. All right, so let's start. What is on the agenda is very important for you to know. Today is my first live session with all of you, so I will obviously say do something that is easy for all of you to practice. Hi, Deepa. Easy for you to relax, and a little bit of you should feel a little bit that कुछ तो किया है, ठीक है? तो today's agenda is necessary to be. We're going to be looking at neck, shoulder, hip opening. ऑफ कोर्स प्राणायाम तो होगा ही, फिर थोड़ा क्रिया भी करेंगे, एंड या एंड आसन, राइट? सो सिंपल मूवमेंट्स बट वेरी इफेक्टिव. रिमेंबर थ्रू आउट दिस टाइम दैट वी गोइंग टू बी टुगेदर, सांस सिर्फ नाक से लेना है, ठीक है? एट एनी पॉइंट यू विल नॉट ब्रीथ फ्रॉम द नोज अनलेस आई टेल यू. जब तक मैं बोलूँ ना कि अब भी आप सांस मुंह से लीजिए, नहीं लेना, हमेशा नाक से ही लेना. उसके अलावा और क्या, हाँ, पंखा ऑन मत करिए, बिकॉज इफ यू स्विच ऑन द फैन एंड स्विच ऑन द फैन एंड यू आर वर्किंग आउट, हॉट एंड कोल्ड एयर, देर विल बी अ क्लैश एंड यू विल फॉल इन, सो अवॉइड दैट, राइट? एंड या एंड जस्ट जस्ट बी विद योर ब्रेथ, एंजॉय दिस 1 आवर. डोंट मेक इट फील लाइक इट इज़, हे भगवान कहाँ फंस गई, नहीं. इट इज एंजॉय इट एंड लिसन टू योर बॉडी मोर देन एनी थिंग, राइट? सो लिसन टू योर फीलिंग, वॉट यूर फीलिंग, हाउ योर बॉडी इज, ऑल ऑफ इट. इट्स रियली ब्यूटिफुल वेन यू स्टार्ट फीलिंग वॉट योर बॉडी इज टेलिंग यू, ठीक है? सो लेट्स स्टार्ट. जस्ट एडजस्ट लिटिल बिट सो दैट यू कैन सी. All right, good to go. Good.
in three positions. Either sit in Sukhasan. Remember the spine has to be tall. In the sense, हम लोग हमेशा जब बैठते हैं हमारी स्पाइन हमेशा ऐसी होती है. इट शुड बी लाइक दिस, नाइस एंड टॉल. ओके, सो और ऐसे कभी भी बैठना चाहिए, बिकॉज व्हेन वी सिट लाइक दिस जो हमारी जो हिप ओपनिंग है वो रुक जाती है. सो यू शुड ऑलवेज सिट लाइक दिस कंफर्टेबल. हैंड्स ऑलवेज इन चिन मुद्रा ऑन योर नीज. तो ये हुआ हमारा सुखासन, ये एक आसन है. दूसरा वज्रासन, विच इज वन ऑफ द बेस्ट बेस्ट पोस्चर्स टू स्टे इन इफ यू वांट टू गेट यू नो फूड गेट डाइजेस्टेड. एंड द अदर वन कैन यू शूज द लाइट प्लीज. एंड द अदर वन इज पद्मासन. या दिस इज आल्सो वन ऑप्शन. सो दीज आर थ्री ऑप्शंस दैट यू कैन सिट इन कंफर्टेबली. Let's begin. Spine tall. Slowly close your eyes. Close your eyes. Just observe your breath. Observe the natural breathing. Inhale and exhale. Inhale and exhale. Just feel your breath. With your eyes closed, you'll say the Om chanting now. Take a deep breath, inhale. HIIT, I have tried boot camp. So many stuff tried here. But for me, yoga has really helped because it has given me a lot of stamina, a lot of endurance, right? So kafi log bolte hain are it is bahut boring hai, but it is not boring, believe me. It is how you do it. And also I run marathons. I run 21 kilometers marathons, and all of that has really, yoga has really helped me push myself harder. So, you know, believe and come to do yoga with that feeling that there is something magical about this practice. Okay? Chalo, we started with pranayam. Let's start with the first pranayam. So, pranayam basically means prana is breath, right? So, controlling of your breath. That's what we're going to do. Because ultimately, the time when we are born, to the time when we die, right? Of course our heartbeat starts, but with that our breath also starts. लेकिन हर दिन हम लोग सांस को लेते हैं, लेकिन हम कितना अपने सांस पे ध्यान देते हैं, वो एक question है. बिल्कुल नहीं देते हम लोग actually. वो we take it for granted. Oh, we're breathing. Right? So pranayama actually helps you to bring your awareness to your breath. Yeah. So right now we'll do a pranayama called Bhastrika. Bhastrika means bellows of a blacksmith. Okay, now
especially with COVID and the situation that's going around, this is one of the very good pranayams to do to increase your immunity and to increase your lung capacity. Alright, how do you do it? People who have got high BP should just go slow, not too fast. Okay? How do you do it? Hands, make a fist close to you. First I will demonstrate, then we'll do it together. Slowly inhale while your hands are moving up. Open your fingers and exhale from your nose and pull it down. Alright, so again, inhale. Inhale. Alright, so this is called as Bhastrika, which is bellows of a blacksmith. So in case something comes out from your nose, you know, you feel that kuch nikal raha hai, which is very good. So keep a hanky next to you, and it'll really help in terms of, you know, taking out the toxins from your nose. So let's do it. Spine tall, sit straight. Let's go. Inhale. And relax. Take a deep breath, inhale and exhale. मुझे कॉल नहीं है लेकिन कुछ ना कुछ तो निकलता रहता है बिकॉज यही सबसे जरूरी है और रेस्पिरेटरी यू नो दैट्स द मोस्ट इम्पॉर्टेंट फॉर यू नो द क्लेंसिंग ऑफ दिस. दूसरा राउंड करते हैं, हाथ साथ में, थोड़ा आप जैसे आप ऊपर हाथ लेके जाएंगे आप इनहेल करेंगे नोज से. इनहेल. लंबा सांस लीजिए एंड रिलैक्स. ये बहुत अच्छा है अगर आप फास्ट करेंगे, ये बहुत आपके यू नो लंग्स और आपके रेस्पिरेटरी ऑर्डर जो नोज वोज है सब क्लियर करता है. लास्ट राउंड, इनहेल. Deep breath and exhale. कभी आपको भस्त्रिका के बाद ऐसा भी लगेगा कि कुछ यहाँ कुछ थ्रोट में कुछ लग रहा है तो कोई बात नहीं, दैट इज ओके. वो ऐसा होता है, थोड़ी डिस्टर्बेंस होती है यू नो इन योर थ्रोट. सो इसका इस प्राणायाम का नाम था भस्त्रिका. आप जितना रेगुलरली करेंगे उतना आपको इट विल रियली हेल्प यू इन टर्म्स ऑफ इम्यूनिटी. हाय Annapurna, hi Deepa. I hope you're following it. I hope you're able to do it with me. Yeah, you can say yes or no. Great. Lovely. So, we did a pranayama, which was Bhastrika. Now, let's move on to some basic, you know, warm-up, as you would say. Thoda stretching karte hain. And then let's get into the action. Let's go. So, what are we doing here? Spine tall. Slowly bring your hands, your palms on the knees. ऐसे you should do a small T like this. धीरे धीरे आपको ये वाला elbow ऐसे bend कर, just bend slightly. Feel it in your lower back, stay there. 1, 2, 3, 4 and 5. Relax, come back. दूसरे side हम बस ये bend कर रहे, ठीक है? ऐसे bend कर. Slowly inhale, bend. 1, 2, 3, 4 and 5. Relax. ये आपका shoulders पे बहुत अच्छा है. Next, this is one thing which I would recommend everybody. Okay, especially you know हम लोग अभी work from home कर रहे हैं, हम लोग खाना मतलब work घर से ज़्यादा काम हो रहा है,
लैपटॉप पे बहुत काम हो रहा है राइट, सो ये बहुत हेल्पफुल है आपके पूरे ये पूरा का जो यू नो दीज वेन्स विल कम्प्लीटली बी रिलैक्सड. सो दिस यू कैन डू एनी टाइम. व्हाट यू हैव टू डू, कीप योर हैंड स्ट्रेट एंड पाम्स डाउन, फिंगर्स टुगेदर. सो माई राइट हैंड इज हियर, आई टेक माई लेफ्ट हैंड एंड आई जस्ट प्रेस माई फिंगर्स इनसाइड. वन, ये बहुत अच्छा, यहाँ पूरा आपका स्ट्रेच आएगा. टू, बट इज वेरी रिलैक्सिंग लेटर. थ्री, आपको दर्द भी नहीं होगी लेटर. फाइव, ब्रीथ. सिक्स, स्माइल. सेवन, जब हम एक्सरसाइज करते हैं भूल जाते हैं स्माइल करना. एट, नाइन एंड टेन, रिलीज. ऊपर मैं आपको एक साइड हैंडल भी दिखाती हूँ, यू कैन डू दिस वे एंड देन प्रेस इट इनसाइड. वन, टू, देखिए नेक हैज टू बी स्ट्रेट, डोंट स्ट्रेन योर नेक. थ्री, कीप प्रेसिंग योर फिंगर्स इनसाइड एंड प्रेसिंग देम. फोर, फाइव, सिक्स, सेवन, एट, नाइन एंड रिलीज. टेन, थोड़ा ऐसा लगेगा पर वो लगना जरूरी है, दैट इज व्हाट इज एक्चुअली रिलैक्सिंग. अदर हैंड काम डाउन. वन, टू, थ्री, कीप प्रेसिंग इट इनसाइड. फोर, फाइव, रिलैक्सेस ऑल योर नर्व्स. सिक्स, सेवन, स्माइल. एट, नाइन एंड टेन, रिलीज. ऊपर. वन, टू, थ्री, फोर, फाइव, सिक्स, सेवन, प्लीज कीप ब्रीदिंग. एट, नाइन एंड टेन, रिलैक्स. ठीक है, दिस इज अ बेसिक ओपनिंग बट बहुत इफेक्टिव है ये. ये जो हम सबको आर्थराइटिस होता है, ऑस्टियोपोरोसिस होता है, मेरी नेक दर्द हो रहा है, मेरा हाथ रिस्ट दर्द हो रहा है, मेरे फिंगर्स दर्द हो रहे हैं, एक सिंपल सा एक दिस मूवमेंट कैन रियली रिलीव यू फ्रॉम स्ट्रेस. ठीक है, नेक्स्ट वन, शोल्डर थोड़ा सा करेंगे. एल्बो, जब मैं यू नो व्हेन आई गो टू द पार्क और आई गो टू, सो आई स्टे इन न्यू बॉम्बे राइट, तो वहाँ खारगर्स दिस अमेजिंग पार्क है एंड सेंट्रल पार्क, एंड वहाँ मैं लोगों को ऐसे ऐसे करती देखती हूँ. मैं बोलती हूँ कि कोई इफेक्ट ही नहीं होता. द वे यू शुड डू इट इज स्लो. रिमेंबर, द स्लोअर यू गो यू नो द मोर इफेक्ट योर बॉडी विल फील. रिमेंबर दैट. सी लाइक आई सेड, आई हैव ट्राइड एवरी फॉर्म ऑफ एक्सरसाइज एंड आई हैव रियलाइज दैट ये बेस है. अगर आप ये बेस ठीक करोगे ना, बाकी सब कर सकते हो. सो हैंड्स, फिंगर्स ऑन योर शोल्डर. यू हैव टू जॉइन योर एल्बोज हियर, ब्रिंग देम क्लोज टू योर ईयर एंड ओपन अप. One, feel your shoulder blades. ये जो आपके शोल्डर ब्लेड्स हैं वो सबसे ज्यादा आपको तंग करते हैं. जो आपकी दर्द होती है ना, यही दर्द होती है. तो इसको जब आप ऐसे पीछे लेके जाओगे आराम से ना, वो एकदम खुल जाते हैं. Let's go. Touch. One. Slowly go up. And open. Very nice. Two. Slowly. Feel the opening. Three. Last one. Touch here. Bring your elbows close to your ear. And four. Beautiful. Opposite side. Let's go. One. देखिए बहुत मुश्किल होता है when sometimes you want to do it on your own. But this is what it is. So this is my shoulder blade. I just showed you. This is my shoulder blade. So when I take it behind, this actually gets activated. So that is why if you go slowly, you will feel it. And remember to smile. Two, three, last one, and four. Beautiful. Ready? So this is a basic opening which you know, आप कभी भी at any point of the time दिन में आप कर सकते हैं. ठीक है, let's start. Let's now sit again comfortably on the mat. You're going to be now releasing a little bit of your back, hips. बेसिकली ऑल बॉडी मूवमेंट थोड़ा थोड़ा करेंगे. कीप योर लेग्स नाइस एंड वाइड ओपन देम सीधा. देन गेट योर बेंड योर राइट नी. ओके, योर नी स्ट्रेट लाइक दिस. टेक योर हैंड अराउंड इट, दिस हैंड अराउंड. दिस इज कॉल्ड क्रेडलिंग अ बेबी, रॉकिंग अ बेबी. ओके, जैसे हम बच्चों को ऐसे से रॉक करते हैं, यू रॉक दिस. बट रिमेंबर, ये जो आपका नी है, इट शुड बी क्लोजर टू योर बॉडी. अगर ऐसा दूर रहेगा कोई फायदा नहीं है.
So bring it as close as you can to your body, to your chest and spine tall. See, a lot of you, when I see, you know, my clients doing it, some of them actually do this. ये क्या हो रहा है? Your back is rounding. इसको सीधा करिए. ये बहुत जरूरी है. So look straight and drop. One. And your knee should be close to your chest. दूर नहीं. ठीक है? जितना आप कर सके. One. Two. Three. Four. Keep breathing. Don't forget to breathe. Very important. Five. Six. You're cradling a baby. Seven. Eight. Nine. And ten. Slowly release. Open your leg. Right leg. Now let's fold the left leg. बहुत बहुत रिलैक्सेशन ये फीलिंग होती है. थोड़ा टफ भी है. ओके, लेग टुगेदर, स्पाइन टॉप. ये ऐसे नहीं, सीधा. टेक योर लेफ्ट हैंड अराउंड, योर राइट हैंड अराउंड. फर्स्ट अच्छे से उसको पकड़ो, देन ब्रिंग इट क्लोज टू योर बॉडी एंड मूव. वन, टू. योर क्रेडलिंग अ बेबी. थ्री, फोर. आराम से. फाइव. एंड दूर नहीं, पास. सिक्स. जितना कर सके. Seven, breathe. Eight, breathe. Nine, smile. Ten, 11, 12, and slowly release and relax. ठीक है, this was a very good hip opening. Now we'll do a shoulder opening. Now in yoga, वो कहते हैं, सच है कि हमारे सारे emotions, you know, human beings के जो all the emotions, where are they stored? They are stored in our chest and in our neck and hips. So all the subconscious level, you know, all our emotions, where are they stored? Are these areas. So the more we open up these parts, the more you feel happier, you feel more liberated. Okay? So it's a part of the process. Enjoy the process. What are we doing? If you observe, my hands are behind, palms are on the mat. आप चाहे तो यहाँ रख सकते हो, चाहे दूर रख सकते हो, जहां भी आपको कंफर्टेबल हो. लुक स्ट्रेट. ओके, नाउ आई एम गोइंग टू बी रेजिंग माय चेस्ट. सो आप जस्ट ऑब्जर्व माय चेस्ट फर्स्ट. यू सी, सो आई एम रेस्टिंग माय पाम्स ऑन द मैट एंड आई एम लिफ्टिंग माय चेस्ट. सो देयर इज अ स्लाइट, एक छोटा सा कर्व आता है पीछे, व्हिच इज ओके. ऑलराइट, let's go. Look straight. Inhale and raise your chest. Push. Bring your shoulder blades together. Stay there. One, two. Stay, stay, stay. Three. Feel the opening. Four. Neck is the. See how my neck is. Five. Breathe. Six. Breathe. Open. Seven. Eight. Breathe. Nine. And ten. Slowly release, relax, interlock your fingers and we will move forward. ठीक है? अभी जब ये एक ना बहुत joke है actually. जब मैं किसी को बोलती हूँ ना move forward, you know what do they do? I'll just show you what they do. Hi Nikita, I'm glad you're enjoying it. Hi Namika, yeah it's a little painful I know, but no pain no gain, they say that right? But बहुत relaxation आपको feeling आएगी after we finish, believe me. ठीक है? Thanks Anju. Alright, so the second one that I was doing, the mistake that I see most of the people doing. So when I say go down, you know what everybody does? Abhi ye kyun galat hai? Because of the rounding of the back. See, when you go down, it is a complete round. Agar aap aise karoge na, to aapki jo back pain hai na, itne nahi, itne ho jayegi. Theek hai, abhi aap dekhiye, how should you do it? See, for me, it's very important to tell you the right alignment. Because once your alignment is right, anything is possible. Headstand, shoulder stand, sab possible. So look straight. My fingers are interlocked. Okay. Now just observe. I'm continuously looking straight. And then I'm looking straight, going down, looking straight, up, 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 up. Looking straight, going down, going down. Now I feel I can't go lower. Then I put my head down. And down. After this, without bending my elbow, I take my hand up and I stay there. One, two, three. Remember, no bending of the elbow. Four,
five, six, seven, breathe, eight, nine, and ten. Slowly keep looking up. Don't close your eyes. Open your eyes and relax. तो ये हमेशा याद रखना, when you're going down, always look straight and then go down. You will never ever curve your back. So this was again a counter to your opening. Thank you. Just reading the comments. Now it's nice that you guys are enjoying it. It's really helpful. All right. Next one. We're doing a spinal twist. How are we doing it? Very easy. Again, sit in Sukhasana. Open your legs. Next to your groin, one heel, right heel, left heel, whichever you're comfortable with. Okay. Also, जब हम बैठते हैं ना नीचे, हमेशा अपना हिप उठा के बैठिए. दोनों हिप. बताओ क्यों? क्योंकि जो हमारी टेलबोन होती है ना, it is never on the mat. It is always up. So when you pick it up and you sit, it's comfortably on the mat. See, that is where the back problems and all start. Ready? Now see what I'm doing. My right hand is down. It's in one line. Fingers open. My left hand is up. Don't fall आगे. Don't fall पीछे. बस ऐसे gently ऊपर. Come back. My left hand goes down. And right hand goes up. Enjoy this movement. Be grateful you can do this. Two. Lengthen, lengthen. I'm lengthening my spine. Three. It's a beautiful opening. Four. Five. Keep lengthening. Like मुझे वहां से कोई pull कर रहा है. Six. And smile. Don't forget to smile. Eight. When you come here, like कोई मुझे वहां से pull कर रहा है. ये ऊपर नहीं आना चाहिए. Nine. Beautiful. Let's do, let's do. Last one. And stay up. Stay up. One. आप ऊपर देख सकते हो, नीचे भी देख सकते हो. आपका नेक कंफर्टेबल होना चाहिए. वन टू थ्री फोर एंड फाइव. कम अप. अदर साइड. Stay there for five counts. One, two. ये बहुत ही जो आपकी लव हैंडल्स है, ये सब कम होगा आपका. इन फैक्ट थ्री फोर एंड फाइव. रिलैक्स. टेक अ डीप ब्रेथ. इनहेल एंड एक्सहेल. एंजॉय योर ब्रेथ. एंजॉय द फैक्ट दैट हम लोग सांस ले पाते हैं. राइट. ठीक है. ऑल गुड. ओके. लेट्स क्विकली रीड सम कमेंट्स. प्यार. And she's giving me a tongue. ऊपर नहीं हुए मेरे. कोई बात नहीं, ऊपर नहीं, जितना आप कर पाओ. ज्यादा पुश मत करो. जब हम ज्यादा पुश करते हैं ना, फिर लग जाती है. जरूरत नहीं है, आराम से बॉडी खुल जाती है. आवर बॉडी इज वेरी स्वीट. एंड आई एम गाइस सेइंग हैंड्स ऊपर. ओके. बट आई एम स्टिल डूइंग वेरी गुड. डोंट गिव अप. नेवर गिव अप. यू नो आई गिव यू थोड़ा सा. आई टेल यू समथिंग अबाउट मी. व्हेन आई यूज्ड टू डू मैराथॉन्स ना, मैंने ना इतना कर लिया कि मेरी माई नी गॉट बस्टेड. So for 1 year, I was in so much pain with my knee that I couldn't walk. जो theatre में staircase होते थे ना, हाँ, जब हम theatre जाते थे, I couldn't walk up those stairs. I was in so much pain. Like every day I used to say that what have I done? But I didn't know how it happened, right? Now I had two options. Either I sit and say, oh, my life is over, which I did for 3-4 months. I was like, because for me exercise was very important, right? Or I said, you know what? ठीक है, अभी हो गया, but I'm not going to give up. And Anamika, I didn't give up. I still processed. वो थोड़ा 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 करते करते, literally, I had to go back to ground zero. Start किया मैंने. And today, by the grace of God, and being aware, I am absolutely fine now. Yeah. Fat loss बहुत होता है. जो आप मुझे देख रहे हो, that is only yoga. There's nothing else. So the toned body that we have is yoga. और वो कभी जाती नहीं है. You know, it never goes. It stays. Okay. Okay. Good to have you guys there. All right. Now from here, let's do a little tougher pose. Okay. Let's stand.
स्टैंड, ओपन योर लेग्स नाइस एंड वाइड, ठीक है, फीट आर पैरेलल, ऐसे मत करना, पैरेलल रखो, हाथ नमस्ते, ऐसे नहीं, ऐसे स्पाइन टॉन, स्लोली यू कैन कीप योर फीट लिटिल अंदर लाइक अ 35 डिग्री एंड स्लोली गो डाउन एंड सिट इन मालासन. ओके, दिस इज अ टफ वन बट बहुत अच्छा है ये पूरा अपने ओपनिंग के लिए. ठीक है, आई ऑल्सो डोंट फॉल अहेड, ऑब्जर्व माई बैक, मेरी बैक देखिए, ऐसे नहीं है, ऐसी है, स्टॉल, स्टे देयर, बैठूंगा, वन टू, स्टे स्टे स्टे, थ्री, हैंड्स एल्बोज आर हियर, फोर, ब्रीथ, फाइव, ब्रीथ, मालासन इट इज कॉल्ड, गार्लैंड पोज, सिक्स, स्माइल, एट, नाइन, टेन, इलेवन, ट्वेल्व, ब्रीथ, थर्टीन, फोर्टीन, फिफ्टीन, सिक्सटीन, सेवेंटीन, एटीन, 19 and 20. Variation. Take your left hand in front of your right hand, right leg, and hand up. 1, 2, 3, ekdam upar. 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. Release. Take your right hand in front of your left leg, left foot, and up. 1, 2, breathe, breathe, don't forget to breathe, 3, 4, 5, 6, 7, 8, saans lijiye, 9, and 10, dheere se niche laiye, aur wapis, haath saath mein, aur jod ke, aise baithiye, malasan, 5 counts, aur iske baad ek variation karenge, theek hai, be ready, 1, 2, 3, 4, and 5. What is the variation? Slowly raise your hip only this much and stay there. 1, 2, 3. Feel it in your inner thighs. 5, 6, don't leave. 7, give up mat karna. 8, 9, and 10. Slowly put your palms on the mat and raise your body. And come on. Good job. This is Malasan. ये जो हमारी थाइज है ये सब एकदम विल गेट मोर टोन. ठीक है, ऑलराइट, फ्रॉम हियर लेट्स डू द नेक्स्ट वन. हैंड्स आउट, फीट 3.5 to 4 डिग्रीज, ओके, नाइस एंड टॉट, एकदम लंबा. फ्रॉम हियर देखिए हाउ आई मूव टू माय राइट. फर्स्ट ऑब्जर्व, आई मूव टू द राइट, ये मूवमेंट बहुत जरूरी है. फिर अपने पाम्स आई फेस आउटसाइड एंड देन आई जस्ट मेक अ ट्रायंगल, त्रिकोणासन, ये लूज करने के लिए बहुत अच्छा है. वन, ये देखना कि डोंट फॉल अहेड, यू डोंट फॉल बिहाइंड, ये बहुत जरूरी है. सो इट इज जस्ट दिस, मूव दिस वे एंड पाम्स एंड देन जस्ट मूव द साइड. वन टू, अगर आपकी नेक दर्द हो रही है तो आप नीचे देख सकते हैं, दैट्स फाइन. अगर नीज थोड़ी दर्द होती है तो थोड़ा सॉफ्ट रखो. वन टू थ्री फोर एंड फाइव, कम बैक अदर साइड नाउ. फर्स्ट पाम्स फेसिंग द फ्लोर, इस तरफ करिए एंड देन पाम्स एंड डाउन. वन टू थ्री फोर एंड फाइव, कम बैक, रिलैक्स एंड कम बैक. ठीक है, दिस वाज अ त्रिकोणासन. From here, let's do the camel pose. Okay, this is very good for lower back as well. जो आपको हमको stress होता है पूरा दिन, ये बहुत help होता है. Thanks Nikita. हाँ, अभी अनामिका, I'm doing, अभी मैं कुछ करने वाली हूँ वो fat lose करने के लिए, वो देखना जरूर, पूरी body trim हो जाती है sir. Please keep a water bottle next to you always. Okay. Okay. So what am I doing here? I'm on my knees. अगर आपकी knees दर्द होती है तो please एक pillow रख लो आपकी knees के नीचे. It's a better cushioning you get. Okay? Feet are, your knees are shoulder width distance. इनको ऐसे tuck कर लीजिए. Be comfortable. Look straight.
हैंड्स ऑन योर वेस्ट बिहाइंड आई जस्ट शो यू मैं अपने हाथ कैसे रखती हूँ मेरे हाथ ऐसे हैं यहाँ यहाँ नहीं यहाँ बीच में आई ओपन योर फिंगर्स ठीक है सो दिस इज माई बोन मैं यहाँ रख रही हूँ सो फ्रॉम हियर आई लुक स्ट्रेट टोज आर टक्ड इन एंड स्लोली लुक एट माय दिस हाफ ओके एंड स्लोली पुश इट्स अ वेरी रिलैक्सिंग फीलिंग वन और अपनी बैक को भी स्ट्रॉन्ग करता है टू थ्री फोर फाइव ब्रीथ सिक्स सेवन एट नाइन एंड रिलीज सो ये स्लाइटली ऐसे पुश करो आपको बहुत अच्छी फीलिंग आएगी एंड लोअर बैक गेट्स स्ट्रॉन्गर यू हैव टू मेक इट स्ट्रॉन्ग वन मोर टाइम लेट्स लुक स्ट्रेट हैंड्स ऑन योर वेस्ट प्रेस वन टू थ्री फोर एंड फाइव फिर यहां से टेक योर हैंड हियर होल्ड इट टेक योर हैंड एंड टच इट जहां भी आप टच कर पा सकते हैं एंड पुश पुश योर लोअर बैक योर पेल्विक आउट एंड लुक अप कैमल को पोज वन टू थ्री फोर कीप ओपनिंग योर चेस्ट फाइव सिक्स सेवन एट नाइन एंड टेन Take your hand here and slowly come up. From here, arms are getting to child pose. Child pose is very important. It's relaxation. Get your toes together and just spread your knees and head on the floor. Stay there for two breaths. Inhale and exhale. Beautiful. So this was a child pose. From here, let's do one more, which is the goddess pose. Okay. Stand tall. Open your feet. Very good for the thighs again. Jitna khol sake kholiye. Pair aage. Theek hai? Hands on your waist. Slowly bend. And be on your thighs. And slowly raise your hand. And be a goddess. This is called as goddess pose. Stay there. One. Two, stay. It's a beautiful feeling. Three, don't let your body fall. Four, breathe. Five, smile. Six, niche. Upar koi fayda nahi hai. Seven, breathe. Eight, breathe. Nine, down. And ten, release. Come back. So this is a goddess pose. Agar aap dekhoge, most of the statues and all that we do, right? All the goddesses are like this. Unka sab khula hua hai. Right? So that is because that is how they depict power. So this is a very powerful pose. Hi Nikita. Hi Anamika. Yes, Anamika is here. I know Anamika, it's not easy. But you're doing it and that's more important. Karte raho. Bahut maza aata hai. Theek hai, let's do a variation to this. Again, open legs. Bend your knees. Sit. Aapko niche se baithna hai. Aise karenge to koi fayda nahi hai. Mushkil hai, but kar sakte hai. Kam count karenge. Ready? From here, join your palms now. Close your ear, okay? Stay. One, down. Two, down. Three, down. Four, five, breathe. Six, smile. Seven, eight, nine, and release. Ten. Wait. Don't release your hands as yet. Goddess and God, all goddesses will be. Inhale and come down again. Stay there. One, two, and three. Raise your right toe. One, two, three, four, and five. Down. Left. One, two, three, four, and five. Down. Right. One, two. Brilliant. Three, four, and five. One, two, three, four, five. Last one. One, two, three, four, five, and one, two. Three, four, five. Now raise both your toes up. One, two, three, four, five, six. Down. Seven, eight, nine, and ten. Release. Come back. Just shake your legs. थोड़ी शुगर होती है कोई बात नहीं स्ट्रॉन्ग कर रहे हैं उसको फैट लूज हो रहा है एंड हार्ट ऑल्सो यू नो इट स्टार्ट्स बीटिंग फास्ट दैट्स द बेस्ट पार्ट Some more exercises for the back. Yeah, I have two, three more. Don't worry. Okay? So this was it for the thigh.
thigh and quadriceps and all of this opening. Okay, let's go. Last variation to this. Easy है. जो हमने भी बैठ के किया था, अब हम वो साइड में खड़े भी करेंगे. Hands, palms, अपने knees के ऊपर रखिए. सीधा देखिए. ये वाला shoulder नीचे आएगा. जितना आप सकते. One. This is very good for your back, sweetheart. One. Two. Three. Four and five. वापस just इसको बस नीचे करना है. One. Two. Three. Four. And five. Release. Slowly हाथ पीछे करिए. And sit down. And relax. Now, we're going to do Baddha Konasana. What is Baddha Konasana? It's called as cobbler pose. ठीक है? अगर आप cobbler को देखेंगे, उनको कभी ना हर्निया या बैक प्रॉब्लम कभी नहीं होती. यू नो वाई? बिकॉज वो हमेशा ऐसे बैठते हैं. आपने देखा होगा. गेट योर फीट टूगेदर. वो ऐसे बैठ के काम करते हैं ना हमेशा. उनको कभी प्रॉब्लम नहीं होती. सो हाउ इट इज ओपन योर लेग्स. ब्रिंग योर फीट टूगेदर. ओके जॉइन योर फीट लाइक नमस्ते. योर हैंड्स उनको ना टोज के ऊपर ऐसे पकड़िए. ठीक है? ये कंफर्टेबल होना चाहिए. ये ना फॉर मेन. You can even suggest to any men in your family, as they grow older, उनको prostate gland की बहुत problems होती है, right? तो ये जो pose है, ये बद्धकोनासन, butterfly pose, cobbler pose जो कहते हैं, उनके लिए बहुत अच्छा है, बहुत बहुत बहुत. मैं अपने पापा को recommend करवाती हूँ हर time, so it's very good for that. So hold this and spine tall. देखिए spine हमेशा मैं आपको spine बताती हूँ, क्योंकि spine ही सबसे जरूरी है. बैक प्रॉब्लम नहीं देखो. रेडी? बस स्टे देयर. वन टू थ्री फोर एंड फाइव. और अभी अपना पैर अपने ग्रोइन के पास थोड़ा और लार्ज लेके आइए. लिटिल क्लोजर टू योर ग्रोइन. एंड अगेन होल्ड स्टे. वन डोंट डू दिस. जस्ट ट्राई पुशिंग योर विजुलाइज यू पुशिंग योर नीज टू द मैट. वन स्पाइन टॉल. टू यहां बेंड नहीं होना चाहिए. थ्री फोर ब्रीथ. फाइव ब्रीथ. सिक्स सेवन एट नाइन एंड टेन. स्लोली रिलीज एंड कम बैक. इसका एक वेरिएशन है. ये हर एज ग्रुप कर सकता है. इट्स वेरी गुड फॉर एनी एवरी एज ग्रुप. ठीक है? फ्रॉम योर इसका एक वेरिएशन है. स्लोली इसको आगे आ जाइए एज मच एज यू कैन एंड स्टे देयर. वन टू थ्री फोर and five. Relax, release. Okay. Now one more for the back. जो आपको मैंने child pose दिखाया था, that is very good for the back, by the way. अगर याद नहीं है क्या child pose है, I'll show you again. ये वाला. ये जो toes को साफ करिए. Open your knees, look straight, हाथ सीधा, and then slowly come down. ठीक है? This is for the back as well. ओके एंड ऑल्सो अगर किसी का ये नीचे नहीं और ऐसा ऊपर आ रहा है, सो यू कैन अगेन टेक अ पिलो, फोल्ड इट एंड जस्ट पुट इट हियर. ओके? ताकि उनको थोड़ा सपोर्ट मिले. एंड देन दे कैन मूव डाउन. और हाथ सीधा होगा. ये बहुत अच्छा है. वेरी वेरी गुड फॉर बैक एक नेक एक. यू नो वेरी रिलैक्सिंग एज वेल. ओके नाउ फॉर लोअर बैक समथिंग हैड आस्क्ड. ठीक है? दिस एनी एज ग्रुप कैन डू. एनी एज ग्रुप. इट्स नॉट डेंजरस. लाइक माय पेरेंट्स आर सीनियर सिटीजंस एंड आई मेक देम डू दिस. सो आई लाई डाउन ऑन द मैट. फीट आर शोल्डर विद डिस्टेंस. हैंड्स नेक्स्ट टू यू. एंड स्लोली माय फिंगर्स आर ओपन. आई स्लोली रेज माय लोअर बैक अप एंड डाउन. इनहेल एंड अप. जितना आप कर सके. एक्सहेल एंड डाउन. ये ज्यादा खुला नहीं चाहिए. ओनली हिप डिस्टेंस. ओके? इनहेल एंड अप. एक्सहेल एंड डाउन. दिस इज वन ऑफ द बेस्ट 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 फॉर बैक एक्स. इनहेल एंड अप. रिलैक्स. ब्रीथ. एक्सहेल एंड डाउन. अगेन इनहेल एंड अप. आपके हाथ मैट पे है. फीट मैट पे है.
Big support, inhale and up. Stay here for 5 counts. 1, 2, chin to your chest. 3, 4 and 5. Release. Slowly bring your feet together. Aise kariye. Again, this is called as Pavan Muktasana. Very good for back and very good for, you know, बहुत टाइम क्या होता है कभी कभी हम कुछ खाते हैं ना एनी एज ग्रुप चलो कुछ खाते हैं हमें बड़ा अनईजी होता है राइट वी फील वेरी अनईजी ना स्टमक लाइक पता नहीं कुछ तो गड़बड़ है सो दिस इज वेरी गुड दिस इज कॉल्ड एज पवन मुक्त आसन ऑब्वियसली इट मीन्स पवन इज रिलीजिंग द एयर बट वेरी गुड फॉर योर बैक एंड एवरीबडी शुड डू दिस टिल डेट आई डू इट ओके हाउ डू यू डू इट लेट्स सी दिस फीट ओपन Now slowly raise your legs. Okay. Bring your knees together. ऐसे नहीं होना चाहिए ऐसे होना चाहिए And your knees should be close to your chest. अगर आपका इधर है थोड़ा सा भी आगे ला सकते थे लाइए इसके बाद आपके हाथ knees की तरफ और pull towards your chest. And toes straight up. Stay there. 1, 2, just stay. 3, 4, let yoga do its magic. 5, breathe. 6, breathe. 7, smile. 8, 9, enjoy the process. 10, 11, and 12. So you release your hand and release your legs. Okay? Pavan Muktasana, very good for back as well. Alright, the next one. Hands open. Slowly take your legs up, okay, and open your legs as much as you can. No bending of the knee. अगर आप इतना भी कर सकते हैं काफी है. 1, 2, toes straight out. 3, ऐसे ऊपर नहीं नीचे. 3, 4, and 5. From here, knees bend करिए, अपने तरफ लाइए और हाथ अंदर की तरफ ऐसे पकड़िए. Happy baby pose. हाँ, babies are always happy. तो मुझे हमें पता है. जैसे उनकी जो हंसी होती है उनकी जो इनोसेंस होती है कोई नहीं ले सकता सो दिस इज अ वेरी नाइस रिलैक्सिंग पोज एंड वेरी गुड फॉर बैक एज वेल सो आई जस्ट शो यू इट्स कॉल्ड एज हैप्पी बेबी पोज अगर आप लोगों को नींद भी ना आए तो दिस इज वेरी गुड फॉर स्लीप यू नो इनसोम्निया सो हाउ डू यू डू लेग्स ओपन नीज आर क्लोज टू यू एंड लाइक दिस ठीक है फ्रॉम इनसाइड यू विल डू आई एम जस्ट शोइंग यू वन मोर एंगल बट सो यू कैन स्टे देयर 1, 2, 3, neck is comfortably on the mat. 4, breathe. 5, breathe. 6, breathe. 7, breathe. 8, 9, and 10. Release your hands. Get your knees together, pehle. Bring them down and slowly relax. Put your legs on the mat. We'll do a spinal twist now. Very good for releasing and relaxing. But dekho. A lot of people do this. ऐसे करते हैं ऐसे करते हैं कोई फर्क नहीं पड़ेगा आपके नी को आप देखिए कैसे करना है knees together, hands on the throat, ठीक है ये जो आपका जो मैं बार बार बोलती हूँ ना open your fingers, put it on the floor, क्योंकि हमारी एनर्जी होती है जो हमारी एनर्जी है वो बहुत जरूरी है तो अगर हम अपनी एनर्जी को अपने पास रखेंगे तो हमारी बॉडी पे नहीं जाएगी तो जब भी मैं बोलती हूँ हाथ ऊपर खोलिए क्योंकि जो हमारी एनर्जी वो हमारे में रहनी चाहिए वो बहुत जरूरी है ठीक है अभी क्या करना है स्पाइनल ट्विस्ट है हाथ नीचे ठीक है नीज साथ में करिए और नीज को अपने चेस्ट की तरफ लाइए जितना ला सके ठीक है यहां से थोड़ा सा अपना हिप थोड़ा सा उठाइए देखो ज्यादा नहीं उठाना यहां से थोड़ा सा उठाना है और फिर ट्विस्ट करना है ऊपर की तरफ और नीचे जितना आप नीचे कर सके और नेक टू द अदर साइड लेफ्ट साइड एंड स्टे देयर ये आपका बहुत रिलैक्सिंग पोज है वेरी गुड फॉर स्ट्रेंथनिंग 1 ब्रीथ 2 सांस लेते रहिए 3 4 5 6 एंड 7 स्लोली सर वापस और पैर उठाइए वापस बीच में रिमेंबर बीच में थोड़ा ऊपर लिफ्ट करिए अपना हिप और फिर लेफ्ट की तरफ 1, 2, 3 ब्रीद 4 ब्रीद 5
स्लोली वापस आइए और सीधा नीचे एंड जस्ट रिलैक्स. लंबा सांस लीजिए, इनहेल एंड एक्सहेल. रिमेंबर जो जो हम करते हैं सिर्फ सांस का खेल है. अगर आप सांस पे ध्यान देंगे तो सब कुछ पॉसिबल, सारी दर्दें चली जाएंगी. यहां से अपना राइट पे आइए एंड कम अप. अभी हम लोग क्यों बोलते हैं राइट की तरफ आने के लिए, बहुत जरूरी है पता होना. लॉट ऑफ इंस्ट्रक्टर्स से दैट एस्पेशली योगा में. कोई गेसेस, एनी गेसेस, हम लोग क्यों बोलते हैं राइट से उतर के आइए? कोई गेस कर सकता है? कम ऑन रंजनी, निकिता, एनीबडी गेसिंग? अंशु यू गेस, कोई तो गेस करो कि क्यों करते हैं हम ऐसा. बहुत सिंपल लॉजिक है. जो हमारा आ हार्ट इज ऑन द लेफ्ट, राइट, अगर हम लेफ्ट से निकलेंगे तो पूरा प्रेशर लेफ्ट पे आता है. ठीक है, अगर वो लेफ्ट पे आएगा तो प्रॉब्लम होगी. तो इसलिए हम हमेशा बोलते हैं राइट से आइए. ठीक है, गॉट इट? ओके, सो द लास्ट वन बिफोर वी क्लोज इज द प्राणायाम दैट वी हैव टू डू. एक आराम से प्राणायाम करते हैं, कूल डाउन करते हैं. उसके बाद क्या करना है प्राणायाम में, स्पाइन टॉन. ठीक है, हाथ जैसे मैंने कहा था नीज के ऊपर. मैं भी वज्रासन में बैठी हूँ, आप यहाँ तो वज्रासन में बैठिए या पद्मासन में बैठिए, लोटस पोज, या आप सुखासन में बैठिए, जैसे आपको कंफर्टेबल हो. कंफर्टेबल होना चाहिए. ठीक है, और हाथ हमेशा चिन्ह मुद्रा. हाँ, एक और मुद्रा है जो मैं जरूर बताना चाहती हूँ, ये एक चिन्ह मुद्रा है. ये जो है यहाँ से ना, ये आप अपने फैमिली मेम्बर्स, सीनियर सिटीजन, उन सबको भी बोल सकते हैं. इसको पास में लाकर इधर इसको बंद, और ये इसको कहते हैं वायु मुद्रा. ओके, दिस इज वेरी गुड फॉर जॉइंट्स. तो क्या करना है, पहले थंब एंड दिस फिंगर कैन बी टुगेदर, देन ब्रिंग दिस इंडेक्स फिंगर क्लोज अंदर और इसको ऐसे बंद कर लें, और ये तीन फिंगर साथ में. तो ये जो मुद्रा है बहुत इफेक्टिव है. कभी भी पूरा दिन भी आप ऐसे बैठ सकते हैं. जिनको भी जॉइंट प्रॉब्लम्स होती है ना, वो ऐसे बैठ सकते हैं दिन में कभी भी. रेडी, हाथ नेस के ऊपर, जस्ट ऑब्जर्व. पहले अपना सांस का ऑब्जर्व करिए. इनहेल, एक्सहेल, इनहेल, एक्सहेल. जब भी आपको कोई एंजाइटी हो, आपको लग रहा है कि दिन अच्छा नहीं जा रहा, पता नहीं क्या प्रॉब्लम हो रही है, इतना काम है, वो हम सबको बहुत होता है, मेरे को भी बहुत होता है. तो मैं क्या करती हूँ, बैठ के ना बस अपना ब्रेथ को ऑब्जर्व करती हूँ. दिमाग हर जगह जाएगा, बट डोंट लेट इट गो, यू नो, डोंट लेट इट गो. और यू कैन डू, आप एक दो सूर्य नमस्कार भी करेंगे ना, आपको एकदम रिलैक्सेशन होगा. सूर्य नमस्कार एकदम फास्ट में, आराम से. ठीक है, सो मे बी आई कैन शो यू वन और टू सूर्य नमस्कार, आप अपने आप भी कर सकते हैं, बहुत रिलैक्सिंग होता है. एक बार वो दिखा देती हूँ आपको, क्योंकि अगर अगर आपको करना है तो मन करता है तो आप कर सकते हैं. ठीक है, स्पाइन टॉन, हाथ नमस्ते में, लुक स्ट्रेट, बेंड योर नीज. इसके 12 स्टेप है, दिस इज स्टेप नंबर 2. बेंड योर नीज, थोड़ा सा टिल्ट करिए, कम बैक, आराम से नीचे, लेंथन योर स्पाइन. ये 3 हो गया, हाथ मैट के ऊपर, बेंड योर नीज, थोड़ा पीछे नहीं जाइए, ये 4 हो गया. फिर यहाँ से पैर पीछे, 5 प्लैंक में जाइए, फिर धीरे से नी, चेस्ट और चिन ऑन द मैट, और हाथ अपने चेस्ट की करीब करीब. 6, यहाँ से भुजंग, लो भुजंग आराम से. 7, फिर टक टू टू इन, और थोड़ा सा आराम से माउंटेन पोज में. ये सुनमस्कार बहुत बहुत लाभदायक है. यहाँ से थोड़ा सा पैर आगे, सीधा देखिए, ब्रिंग योर अदर फुट आगे, एंड जितना आप
ऊपर जाएंगे उतना आपको अच्छा आराम मिलेगा, एंड दिस इज वेरी गुड फॉर लूजिंग वेट एज वेल। नमस्ते, ठीक है, दिस इज वन सूर्य नमस्कार। एक सूर्य नमस्कार में 12 स्टेप आते हैं, तो ये एक और बार करते हैं हम साथ में, ठीक है। वन टू बेंड योर नीज, हाथ ऊपर, थ्री स्लोली आगे आइए, एंजॉय दिस आराम से, फोर टेक योर लेग बिहाइंड, नी नीचे सीधा देखिए, ये जरूरी है। अगर आप ऐसे करेंगे ना तो आपको बहुत दर्द होगा, ऐसे भी करेंगे काफी है, इस ये पैर को पीछे ले जाएंगे, तो यहां से इसको टक करिए, रेज इट, थोड़ा पीछे जाइए, स्क्वीज योर हिप्स, अब्डोमेन को होल्ड करो और सीधा देखिए, यहां से नी, चेस्ट और चिन आराम आराम से नीचे, स्लोली कमिंग टू भुजा, वेरी गुड फॉर योर बैक एंड योर नेक। यहां से माउंटेन, ब्रीथ हियर, यहां से लेफ्ट फुट आगे, राइट लेफ्ट करना, और फिर दूसरा फुट आगे, आराम से ऊपर जाइए, एंजॉय, जॉइन योर हैंड्स एंड सी यू। हुमान हुआ हमारा दोस्त, नमस्कार। ये जो अलाइनमेंट है ना बहुत जरूरी है, बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि जितना आप अलाइनमेंट देखेंगे, आपका पोस्चर देखेंगे ना, आपको उतना रिलैक्सेशन होगा, ठीक है। चलो प्राणायाम करते हैं। आज हम प्राणायाम करेंगे शीतली। शीतली का मतलब होता है कूल ब्रीज, ठंडी हवा। इसके अलग तरीके हैं करने के, लेकिन आज आई डू वन बेसिक आराम वाला, ठीक है, जो आपको एकदम कूल डाउन करेगा। क्या करना है इसमें, जो आपके दांत है विल क्लोज इट ऐसे, ठीक है, विल इनहेल, बंद करेंगे मुंह और फिर नाक से एक्सहेलेशन करेंगे। जो हम इनहेलेशन करते हैं वो मुंह से करेंगे हम, रेडी। जितना लंबा आप सांस लेंगे आपको उतना रिलैक्सेशन होगा, रेडी। कोशिश करिए आंख बंद करके करिए, इतना अच्छा लगता है। इसका नाम है शीतली, ठीक है। शीतली बहुत इफेक्टिव है, बहुत अच्छा लगता है। लेट्स डू, लेट्स क्लोज द सेशन विद थ्री ओमकारास। ओमकारा करते हैं, और जब हम ओम बोलते हैं, ओम कैसे बोलते हैं, आ ऊ ये तीन आवाजें जरूरी निकालिए, ठीक है, और लंबा सांस लो, जितना लंबा सांस लीजिए, और ओम ओम हर चीज का शुरुआत होता है, नमः, राइट, रेडी। स्पाइन टोन, आंखें बंद करिए जेंटली, पहले अपना ब्रेथ ऑब्जर्व करिए, ऑब्जर्व योर ब्रेथ, सांस को ध्यान में लीजिए, लंबा सांस लीजिए, Inhale.
join your palms. इनको रब कीजिए, let the heat come across your palms. और आराम से आपके आंखों के ऊपर करिए, let the heat and the energy go into your eyes. आराम से हाथ पीछे, साष्टांग नमस्कार मदर अर्थ को, धरती को. और slowly come back, open your eyes with a smile into life and light. Thank you so much. I hope आप सबको मजा आया. ये थोड़ा सा स्निपेट था कि कैसे कर सकते हैं. थोड़ा रिलैक्सेशन, थोड़ा टफ, थोड़ा मिक्स किया. ऑब्वियसली हर सेशन में अलग होता है. मेरे तो सेशंस चल रहे हैं. इफ एनीबडी इज इंटरेस्टेड, मोर देन वेलकम टू जॉइन मी. एंड प्लीज कंटिन्यू, इट्स अ वेरी ब्यूटिफुल प्रैक्टिस. योगा मतलब दिल से खुशी होती है, जैसे मेरे को लगती है. आई होप आप लोगों को भी लगे. आई होप आप लोग भी दिल से करें. और बेनिफिट इसके बहुत बहुत ज़्यादा है. एंड इन्जॉय लाइफ, स्माइल एंड बिलीव दैट इट्स अ गुड थिंग. एंड एवरीबडी थैंक यू जो जो आए मेरे साथ, सरला, निकिता, अनामिका, ऑफकोर्स अंशु इज देयर, रजनी. रजनी मैंने कोशिश की, थोड़ा थोड़ा वो हो जाता है. अन्नपूर्णा, राइट. I hope you enjoyed, Anamika. Thank you so much. Or continue being healthy. Stay at home, of course, and keep smiling. I'll send my details on the chat. And if anybody wants to get in touch with me, आपको trial class चाहिए मेरी and classes join करने, more than happy. Thank you again, Anshu. Have a good day. All the best, ladies. And three cheers to women. Hip hip hooray, hip hip hooray, hip hip hooray. Chal, bye, thank you.